बोलो मत आगे चल जाएगा बता। अरे भाई ये तो गेम है। चलो देखो ना उसको मैं नहीं इधर देखो। चलो आगे आज जो सामने आया बताओ उनके इशारों में मैंने कहा था। ध्यान देना, जो अगर छूट जाएगा उसको पीछे नहीं डाल देना, जो छूट जाएगा। आंटी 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 चलो ओके स्टॉप। माइक दे तो उनको, कॉर्डलेस माइक उनके बच्चे को कॉर्डलेस। अभी आपकी मम्मा क्या करेंगे बता दो। आपकी मम्मा डांस करेंगे। वेरी गुड। सिमरन माधव अगर मेरी मम्मा आया होता ना, मैं मम्मा को बोलता जैसे घर पे मेरे को कूटते हो ना, यहाँ पे डांटो यार। एक आइसक्रीम कैसा लगा गोरी कौन देगा मनीर पत्नी दा टाप टपिया गड्डी सामने मोड़ दे आई। करेंगे अच्छे से हम सर्कल थोड़ा और क्लोज करके दरवाजे बंद। मैम उन्होंने तो पकड़ा ही नहीं था। जरूरी नहीं है कि सभी क्लैपिंग करेंगे, क्लैपिंग करेंगे, प्लीज क्लैपिंग करेंगे। मैडम जी ये तो आप ही फंसे हो। मैडम जी आपको अपना घर बंद करना था मैम। मैम आज भी आज हम नहीं मानेंगे। इधर आ यार, मैं बात करता है तुम तेरे नीचे रहे मम्मा मदर आज। धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भन्ना झिड़क झिड़क मल्लाजी खड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली दुश्मन की देखो जो फट लाओ। मैडम जी टीचर का भी गलत नहीं बोलते। ओके ये किसकी मदर है? बच्चा आ जाओ जल्दी से आगे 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 जल्दी आओ। सांची सर डांस बड़ा अच्छा करती है। सांची डांस से बोलना और पता
सतगुरु मैं तेरी पतंग। मम्मा की हेल्प नहीं करेंगे, मम्मा की हेल्प। ओह क्या बात है जी, आ जाओ जी, किसकी मम्मा? ओके साथ के साथ चलदे चिल्ला दे डालो, चलदे चिल्ला दे डालो, जीना कांगड़ेदा, जीना कांगड़ेदा, ठंडी ठंडी हवा चलदी चलदे चिल्ला दे डालो, चलदे चिल्ला दे डालो। चांचर कढ़ाई दे और चढ़ाना पड़े ते छोरे मुझे चांचर सर्कल सर्कल बनाओ सभी बच्चे। बेटा तेरिया हो ओ चुग दिया फाटली लमार, बेटा तेरिया हो ओ चुग दिया फाटली। हेलो, ये सभी टीचर सुनिए सर।